दोस्तों, डॉक्टर अशोक कुमार राय का अभिवादन स्वीकार करें। आप सभी को हमारे YouTube चैनल कंटेंट ट्रस्ट कोलकाता ट्रस्ट में बहुत बहुत स्वागत। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी समस्याओं के बारे में जिनसे बहुत ही अनइजीनेस महसूस होती है, जैसे कि पेट में गुड़गुड़ाहट, रम्बलिंग साउंड इन स्टमक, जो कभी कभी शर्मिंदगी भी देता है और पेट की गड़बड़ी का संकेत भी देता है। पेट में गुड़गुड़ाहट तब होती है जब आंतों में गैस या अपच या अधिक भूख होती है। कभी कभी पेट के बैक्टीरिया, इंटरबाउल सिंड्रोम या बहुत जल्दी खाने से भी आवाज़ें आती हैं। इसके साथ पेट का फूलना, गैस, दर्द, डकारे या भूख न लगना जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। अगर बार बार ऐसा ही होता है तो यह पाचन तंत्र की कमजोरी का संकेत देता है। इसके लिए कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ जैसे कि कार्बोवेट, पेट में गैस, डकारे और गुड़गुड़ाहट के साथ में भारीपन महसूस होना, चाइना, जो पेट में आवाज़ें के साथ साथ कमजोरी महसूस हो, लाइकोपोडियम, दोपहर या शाम को पेट फूलता है, 4 बजे से 8 बजे तक पेट फूलता है, थोड़ा खाने पर भी पेट भारी लगने लगे, नक्स भूमिका, खराब खान पान, ज़्यादा कॉफ़ी या तनाव से या ज़्यादा सिगरेट या शराब से अगर पेट में आवाज़ें आती हैं तो नक्स भूमिका बहुत ही अच्छी औषधि है। एलोसकोट्रिना, आंतों में ज़्यादा गैस, दस्त की प्रवृत्ति और गुड़गुड़ाहट हो तो यह बहुत ही अच्छा कार्य करती है। अगर पेट की गड़बड़ी या संक्रमण बार बार लौटे तो बेसिलियम 200 और नक्स भूमिका 30 की दिन में 3 से 4 बार प्रयोग करें। नक्स भूमिका बेसिलियम को दिन में 1 बार ले सकते हैं। धन्यवाद। लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव हैंडीमैन।